जहरीली कफ सिरप से छिंदवाड़ा में मासूम बच्चों की मौतों के बाद अब स्वास्थ्य महकमा अलर्ट मोड पर आ गया है। भोपाल में जगह जगह मेडिकल स्टोर पर ड्रग डिपार्टमेंट की ये टीमें पहुंच रही हैं और कई ऐसे जो सिरप हैं जो मासूम बच्चों को दिए जाते हैं उनके सैंपल लिए जा रहे हैं और उसको जांच के लिए भेजा जा रहा है। आप देखिए ये तस्वीरें, यहाँ पर ड्रग डिपार्टमेंट की टीमें मेडिकल स्टोर पर पहुंची हैं। कुछ ऐसे जो सिरप हैं ज़्यादातर जो बच्चों को दिए जाते हैं या सर्दी खांसी जुकाम जैसी समस्या के लिए, तो वो सिरप के सैंपल लिए जा रहे हैं क्योंकि मध्य प्रदेश में कई ऐसे सिरप हैं, दवा हैं जिसे बैन भी किया गया है। जैसे कोल्ड ड्रिप दवा है जिसमें बड़ी मात्रा में जो है उसमें केमिकल मिला था, जांच रिपोर्ट में सामने आया था। और छिंदवाड़ा में भी कुछ ऐसे कोल्ड ड्रिप जैसे सिरप थे जिसके सेवन के बाद में बच्चों की किडनियाँ फेल हुई थी। उसके बाद अब स्वास्थ्य महकमा भी पूरी तरह से अलर्ट हो चुका है। प्रदेश में जगह जगह इस तरह से कार्रवाई की जा रही है। कुछ ऐसे जो सिरप हैं वो देखेंगे आप, यहाँ पर सील लगाकर पूरे सैंपल लिए गए हैं, इसको लैब में भेजा जाएगा। यहाँ पर टीम में भी हैं, उनसे समझ लेते हैं। मैम, थोड़ा सा ये समझना चाहेंगे आपसे, थोड़ा आ जाइए इधर, कि किस तरह से आप लोग ये कार्रवाई कर रहे हैं। आप लोग यहाँ आए तो हम लोग मेडिकल स्टोर पे जो बच्चों में यूज़ होने वाले सिरप हैं उनकी सैम्पलिंग कर रहे हैं। नमूना लेके, मतलब नमूना भी बोलते हैं उसको, नमूना लेके लैब में टेस्ट होने के लिए भेज रहे हैं। अलग अलग ब्रांड के अलग अलग सैंपल लिए जा रहे हैं। मतलब ये कुछ तय है कि किस ब्रांड के कौन से सिरप लेना है, कोई से भी रैंडमली सिलेक्ट कर रहे हैं सैंपल और रैंडमली उनको सील एंड पैक करके। तो ये भी देखना है कि मैम जो प्रतिबंधित दवाएं हैं, जैसे अभी हमने देखा छिंदवाड़ा के मामले के बाद में कोल्ड ड्रिप सहित कुछ सिरप पर बैन लगाया गया है क्योंकि उसमें भारी मात्रा में केमिकल मिला था जो नुकसान पहुंचा रहा था। ऐसी दवाएं भी देख रहे हैं आप लोग कि कहीं बाजारों में ये दवा तो नहीं बिक रही? हाँ बिल्कुल, हम लोग ये वाली दवाएं देख रहे हैं। जो 3 ड्रग जो NSQ आई है, नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी की, वो ड्रग मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध तो नहीं है, तो वो भी हम लोग चेक कर रहे हैं। अभी तक कोई प्रतिबंधित दवाएं मिली भोपाल में आप लोग को ऐसी कहीं जगह पर? नहीं, अभी मेरे कार्य क्षेत्र में तो नहीं मिली है और भोपाल में अलग अलग टीमें हैं जो काम कर रही है। जो हो सकता है उनके कार्य क्षेत्र में हो, उपलब्ध हो, तो वो मुझे आइडिया नहीं है। मैम, और अभी हम देख रहे हैं कि कई ऐसी जो सैंपल आप लोग ने लिए हैं अभी लैब भेजेंगे, तो कब तक इसकी रिपोर्ट आ जाएगी मैम सामने? 3 से 4 दिन में। जो लैब एनालिस्ट है उन्होंने बताया कि 3 से 4 दिन में हम देने की कोशिश करेंगे। मैम, ये छिंदवाड़ा मामला सामने आने के बाद ही आप लोग ये सैंपल ले रहे हैं, पहले भी इस तरह से करते हैं? सैंपल लेते हैं, हर महीने लेते हैं। हाँ। सभी लेते हैं रूटीन सैंपल। हाँ। तो अब ये रिपोर्ट आने का इंतजार करेंगे, तब तक यहाँ पर दुकानों पर इसी तरह से सप्लाई होती रहेगी या फिर बंद कर देंगे? नहीं, अभी तक इन सैंपल के लिए हम लोग को कोई ऐसा, क्योंकि कफ सिरप की रेंज बहुत ज़्यादा है, तो हम लोग अपने हिसाब से, अपने स्वविवेक से रैंडमली सैंपलिंग कर रहे हैं। क्योंकि मैम जब तक रिपोर्ट नहीं आती तो पता नहीं है कि अमानक है क्या नहीं। नहीं, तो बाजार में ऐसे बिकती रहेगी तो नहीं लगता नुकसान होगा? क्योंकि जब छिंदवाड़ा मामला आया था तब भी स्वास्थ्य मंत्री ने कहा था कि सब कफ सिरप से कुछ नहीं हुआ है। जब रिपोर्ट आई तो पता चला कि उसमें जानलेवा केमिकल थे। अभी तो हमने जो सैंपल लिया है उसको बैन नहीं किया गया है, क्योंकि रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा। रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं। जी। तो यहाँ पर भोपाल के अलग अलग स्टोरों पर ये डिपार्टमेंट की टीम पहुँच रही है और वो देख रही है कि जो प्रतिबंधित दवाएं हैं कहीं वो मेडिकल स्टोर पर ना बिक रही हैं, और इसके अलावा रेंडमली अलग अलग कंपनियों के अलग अलग सिरप यहाँ से लेकर सैंपल के लिए लैब भेजे जा रहे हैं। रिपोर्ट का इंतज़ार है, अगर उसमें कुछ मिलता है तो उस पर के खिलाफ कार्रवाई देखने को मिलेगी। लेकिन ये जिस तरह से दिख रहा है कि ये ड्रग डिपार्टमेंट की टीमें पहुँच रही हैं, छिंदवाड़ा में मासूम बच्चों की मौत के मामले के बाद ही ये प्रशासन जागा है। अगर इस तरह से पहले कार्रवाई की गई होती या इस तरह से ये कफ सिरप के सैंपल लेकर लैब भेजे गए होते और उसको देखा गया होता तो शायद ये मासूम बच्चों की जानें बच सकती थी। TV9 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के लिए आमिर खान।